इंस्टॉल्ड। आपको इसका नेक्स्ट वीडियो में इसका बारे में अपडेट। हाय गाइस, दिस इज़ डिवाइन हियर एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। सो पिछले वाले वीडियो में हम एक साउंड के बारे में बोले थे, जो कि मेरा ये जो बेल का जो ड्राइवर पुली है, जो देख सकते हैं यहाँ पे, ये पुली से आ रहा था। तो अभी हम लोग एक क्विक हैक बताएंगे जिससे आप ये टेम्परेरी से सॉल्व कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू वॉश योर बेल। तो मैं कैसे वॉश करता हूँ आप देख सकते हैं, इधर लिंक में मतलब कार्ड में आता होगा एक। So the things that you gonna be needing is WD-40 and some cloth. तो आपको क्या करना है, यहाँ पे एक कपड़ा दे देना है। This is actually the precaution that so that the lubricant doesn't go on the rotors. ये जो पुली है इसमें अच्छे से स्प्रे कर देना है। हो गया, यहाँ पे कुछ नहीं देना है और ये बाद में आप यहाँ पे भी थोड़ा सा स्प्रे कर दें, क्योंकि यहाँ पे लिंकेज बेयरिंग है, वो भी कभी कभी साउंड करता है ऑन दिस साइड एज वेल। सो दैट्स इट। यही से ज़्यादातर आता है इसका जो बेयरिंग है, जो ड्राइवर पुली, उसका बेयरिंग से ही ये साउंड आता है। और पता नहीं ऐसे क्यों आता है, आना तो नहीं चाहिए क्योंकि ये चीज़ बाहर में रहता है फिर भी। और क्या ही बोल सकते हैं, इसका ओला का तो क्वालिटी ऐसे भी बहुत ही ख़राब ही है। एंड बाय द वे गाइस, दिस इज़ समथिंग दैट आई हैव इंस्टॉल्ड। आपको इसका नेक्स्ट वीडियो में इसका बारे में अपडेट करेंगे। ये कम्प्लीटली DIY है, खुद ही लगाए थे हम। सो या, स्टे ट्यून्ड फॉर द नेक्स्ट वीडियो एंड सी यू गाइस।